क्या आप जानते हैं दुनिया के 3 सबसे बड़े एरोप्लेन कौन से हैं? ये इतने बड़े हैं जिनके अंदर हेलीकॉप्टर, मेट्रो ट्रेन और बड़े बड़े टैंक को ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो आखिर ये प्लेन कौन से हैं? चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, इसमें तीसरे नंबर पर है एंटोनोव AN-225। ये हवाई जहाज वजन उठाने के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज है, जिसकी अधिकतम कार्गो पेलोड क्षमता 2,50,000 है। दूसरे नंबर पर है एयरबस A380। यह दुनिया का सबसे बड़ा यात्री प्लेन है, जो 24 मीटर ऊंचा और 73 मीटर लंबा है। इसमें एक बार में 850 यात्री बैठ सकते हैं। सबसे पहले नंबर पर आता है स्ट्रेटोलॉन्च। यह जहाज पंखों की चौड़ाई के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा जहाज है, जिसके पंखों का फैलाव 385 फीट तक होता है।